गुड मॉर्निंग क्लास। आज आपकी नेक्स्ट क्लास है इंग्लिश की। इंग्लिश में आप लोग अपनी बुक निकालेंगे इंग्लिश प्राइमर। अभी तक हमने किए हैं साउंड ऑफ वॉवल्स। कौन कौन से किए हैं? ए, ई, आई, ओ। ठीक, अब हम नेक्स्ट वॉवल करेंगे साउंड ऑफ वॉवल यू। अब आप ये देखेंगे साउंड ऑफ वॉवल यू की प्रोनाउंसिएशन क्या होती है, मीन्स उसके उच्चारण क्या है, उसको कैसे बोला जाता है। यू का प्रोनाउंसिएशन होता अ। क्या होता है उसका साउंड? अ। एक बार और बोल कर देखेंगे अ। ठीक, आप ही देखेंगे आपको आगे कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, आप उनको बोलोगे तो आपको बिल्कुल बड़े ध्यान से आएगा। ध्यान से देखिए, सबसे फर्स्ट आपको वर्ड देख रहा है कि BUG, बग। अ, बग। बी और जी की आवाज़ आ रही, यू की कोई। क्या आ गया? बग। BUG, बग। क्लियर? नेक्स्ट देखेंगे SUN, सन। अ की आवाज़ आएगी, SUN, सन। MUG, मग। क्लियर? BUS, बस। ओके, नेक्स्ट कुछ और वर्ड्स आपको दे रखे हैं, ये भी आप रीड करेंगे। ओके, NUN, नन। PUN, पन। GUN, गन। RUN, रन। BUN, बन। आप ये देख रहे हैं कि इन पांचों वर्ड्स का प्रोनाउंसिएशन मीन्स उच्चारण एक ही तरह से हो रहा है। कैसे? नन, पन, गन, रन, बन। इनको क्या बोलते हैं? राइमिंग वर्ड्स भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? राइमिंग वर्ड्स। मीन्स एक ही उच्चारण जैसा, पांचों का उच्चारण सेम है। ठीक है, तो उसको क्या बोला जाता है? राइमिंग वर्ड्स। अभी हम ये कंप्लीट करेंगे, उसके बाद हम एक बार राइमिंग वर्ड्स भी करेंगे। सभी वॉवेल्स के AEIOU सबके 5 राइमिंग वर्ड्स भी करेंगे हम। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पढ़ेंगे JUG, जग। BUG, बग। LUG, लग। HUG, हग। DUG, डग। अ की आवाज़ आ रही है ना, DUG, डग। नेक्स्ट पढ़ेंगे HUT, हट। NUT, नट। BUT, बट। CUT, कट। GUT, गट। ठीक, देखिए पहले हमने क्या पढ़ा? अन, नेक्स्ट अग, नेक्स्ट अट, और अब पढ़ेंगे अप। यू साउंड अ। SUP, सप। PUP, पप। GUP, गप। CUP, कप। एंड देन HUP, हप। तो ये भी सेम उच्चारण आया इसका, अप। ओके, तो अभी हमने आज क्या पढ़ा? साउंड ऑफ वॉवल यू। इसको आप अच्छे से रीड करेंगे। रीड करने से पहले आप लोग यहाँ डालेंगे डेट। तो आज की डेट क्या है हमारी? 8। आप यहाँ पर डेट डालेंगे 8/6। जब आप रीडिंग करते हो आप वो भी डेट डालेंगे, ताकि आपको पता रहे कि आपने कौन सा काम किस डेट में किया है। ठीक है, नेक्स्ट अभी हम कुछ और वर्ड्स मैं आपको नोटबुक में लिखवाती हूँ, तो वो आप देख देख कर लिखेंगे। ठीक है, चलिए आप अपनी नोटबुक निकाल लीजिए फास्ट। यस, वही सेम प्रोसीजर रहेगा। सबसे पहले आप डालोगे अपनी नोटबुक में डेट। डेट है आज की 8 6 मंथ्स एंड 21। क्लास वर्क या होमवर्क। नेक्स्ट आप यहाँ डालेंगे हेडिंग। हेडिंग क्या डालेंगे आप ऊपर? साउंड ऑफ यू लिखेंगे। साउंड राइटिंग की तरफ बहुत ध्यान देना है। राइटिंग आपकी नीट एंड क्लीन होनी चाहिए। ठीक है,
चलिए अब हम नंबर 1 लिखते हैं। नंबर 1 गन। ग का प्रोनाउन क्या होता है? ग जी यू एन गन। क्लियर? GUN गन। नेक्स्ट नंबर 2 लिखेंगे रन। RUN रन। क्लियर? क्या आया? गन रन। नेक्स्ट लिखेंगे BUN बन। BUN बन। नंबर 4 सन। सन SUN सन। आप देख रहे हो मैंने सभी अल्फ़ाबेट्स स्मॉल लिखे हैं। आपको मैंने पहले भी बता रखा है कि साउंड्स में कभी भी कैपिटल लेटर यूज़ नहीं किए जाते। ठीक है, चलिए नेक्स्ट लिखेंगे नंबर 5 बट। क्या लिखेंगे? बट। BUT बट। हट। नंबर 6 हट। हट में आवाज़ आ रही है HUT हट। नंबर 7 आगे लिखेंगे नट। NUT नट। NUT नट। लिखिएगा जल्दी से। नंबर 7 लिखिए। हो गया। नेक्स्ट लिखेंगे नंबर 8 मग। मग MUG मग। MUG मग। नेक्स्ट नंबर 9 बग। क्या लिखेंगे? बग। BUG बग। क्या आया? बग। BUG बग। नेक्स्ट नंबर 10 जग। क्या लिखेंगे? जग। JUG जग। क्लियर? एक बार रीड करेंगे। नंबर 1 GUN गन। RUN रन। BUN बन। SUN सन। ये आपके एक तरह से राइमिंग वर्ड्स भी बन चुके हैं। सन, गन, रन, बन क्या है? ये राइमिंग वर्ड्स भी होते हैं कि जिनका उच्चारण सेम होता है, सेम प्रोनाउंस आता है। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे BUT बट। HUT हट। NUT नट। MUG मग। BUG बग। एंड देन लास्ट JUG जग। क्लियर? तो आज हमने क्या किया? साउंड ऑफ यू। साउंड ऑफ यू का जो आपको मैंने अभी पेज नंबर करवाया है, पेज नंबर 10 चैप्टर नंबर 5 साउंड ऑफ वॉवल यू, ये आप अपनी बुक में रीड करेंगे एंड देन आप अपनी नोटबुक में 10 वर्ड्स लिखेंगे। राइटिंग नीट एंड क्लीन होनी चाहिए। और बेटा सब लोग अपना होमवर्क सेंड किया कीजिए। ओके, बाय।